हावेल्स का गीजर है। कस्टमर का कहना था भैया गर्म नहीं कर रहा है, तो आ करके देखे तो रिसेट हो गया था पानी कम पड़ने की वजह से। पानी नहीं था टंकी में और चालू करने के बाद ओवर कट हो गया था। तो अभी जिलानी खोल रहा है, उतारेगा, उतार करके अभी हम लोग इसको बनाएंगे भी कि ये अंदर से खोल के कि कॉयल भी जला है क्या नहीं है, तो पता चलेगा। अभी तो खोल रहे हैं फिलहाल, तब तक वीडियो को देखते रहिए। सब्सक्राइब करिए भैया, शेयर करिए, लाइक करिए। जय हिंद, जय